बार विंडो ओपन करके इंजन स्टार्ट करने वाला हूँ, क्लोज करके इंजन स्टार्ट करने वाला हूँ। एक्सीलेट का भी कितना नॉइस आता है और ये कार जा रही है। देखिए अभी मैं चुप हो जाता हूँ, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट करते हैं। गजब का रिजल्ट है भाई, दोनों में मतलब कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं लग रहा। सो फ्रेंड, जैसे कि अगर आप फ्यूचर में ऑल्टो लेने की सोच रहे हैं या आपने ऑल्टो ले लिया है, आपको यहाँ पे इसका कैबिन का जो नॉइस है, मतलब इंजन स्टार्ट होने पे जो कैबिन का नॉइस है वो किस तरीके से होने वाला है, या फिर यहाँ पे कोई भी गाड़ी आती जाती है, अगर हमारे यहाँ पे मिरर ओपन होता है तो कितनी आवाज आती है, मिरर क्लोज होता है तो कितनी आवाज आती है, मैं विद प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे साउंड टेस्ट है उसके साथ दिखाने वाला हूँ। जब मैं इंजन को स्टार्ट करूंगा उसके बाद जो है सारे मिरर्स जो है बंद करूंगा। उसके बाद मिरर्स बंद करने के बाद उसके बाद हम जो है यहाँ पे जो है एप्लीकेशन के थ्रू चेक करने वाले हैं जो इसकी साउंड है कितना, मतलब यहाँ पे स्पीड लेती है। और यहाँ पे जो है मिरर जो है बंद करने के बाद भी मैं चेकआउट करने वाला हूँ। इंजन को स्टार्ट करने के बाद, एक्सीलेट करने के बाद सारी चीज बताने वाला हूँ कि कैबिन में जो नॉइस है वो किस तरीके से आने वाला है। मतलब यहाँ पे अगर आप यहाँ पे बजट सेगमेंट की गाड़ी लेते हैं तो आपका जो यहाँ पे नॉइस है वो किस तरीके से होने वाला है, कितना हाई होने वाला है, कितना लो होने वाला है, या फिर कंफर्ट होने वाला है, मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, क्या होता है कि जब हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो हमारे मन में एक जरूर से डाउट होता है कि भाई जो कैबिन का नॉइस है पता नहीं कैसा होगा। अगर कैबिन में ज्यादा नॉइस आती है तो इरिटेटिंग साउंड होती है, तो उस सिचुएशन में थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। अगर गाड़ी स्टार्ट हो और इंजन की जो आवाज होती है वो कैबिन तक ना आए तो काफी अच्छा फील होता है। मतलब ये पता नहीं चलता फिर उसके बाद कि हाँ भाई हमारी गाड़ी का इंजन भी स्टार्ट है। और अगर आप इसके मिरर्स जो है चारों बंद कर लेते हैं तब तो जो है और भी यहाँ पे साइलेंट हो जाता है, क्योंकि आपको पता है अगर, क्योंकि इंजन एक ऐसी चीज है अगर वहां पे साउंड हाई होगा, अगर यहाँ पे जो कुछ गाड़ियां होती है जो उसकी साउंड जो है इंटीरियर में आ जाती है, मतलब यहाँ पे कैबिन में आ जाती है, तो फिर कहीं ना कहीं वो एक इरिटेटिंग पॉइंट बन जाता है। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, मैं पूरा रिव्यू देने वाला हूँ यहाँ पे जो है नॉइस को लेकर, इंजन को स्टार्ट करने के बाद, और यहाँ पे बाकी सभी चीज को लेकर। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए आते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल को आप प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि फ्यूचर में जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन हमारे वीडियो अपलोड करते ही मिल जाए। एंड साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, तो इसको भी आप जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। फिलहाल देख सकते हैं मैं ऑल्टो में बैठा हुआ हूँ। अभी फिलहाल मेरे सारे जितने विंडोज है वो सारे बंद है। तो अभी मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ, बिल्कुल यहाँ पे गाड़ी को स्टार्ट करके भी दिखाने वाला हूँ कि भाई उसका जो इंजन का साउंड है वो हमारे इंटीरियर तक कितना आता है। मैं आपको देखिए इस समय अगर मैं वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ तो आपको वीडियो में तो ज्यादा पता नहीं चलेगा, बट मैं आपको एप्लीकेशन के थ्रू एक आइडिया दे दूंगा कि हाँ भाई इसका साउंड की क्वालिटी मतलब कितनी है, कितना जो है साउंड ये ले रहा है। ठीक है, उस मीटर को आप देख के पहचान सकते हैं कि हाँ भाई यहाँ पे ऑन करने में कितना चल रहा है, ऑफ करने में वो मीटर हमारा कितना कैरी कर रहा है। तो चलिए अभी चलते हैं यहाँ पे इसके जो है डैशबोर्ड की तरफ एंड यहाँ पे जो है इंजन पार्ट की तरफ। तो अभी गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, देन उसके बाद हम सारी टेस्ट जो है करने वाले हैं। सो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं हम ऑल्टो में अभी बैठ चुके हैं अंदर की साइड में। ये देख सकते हैं यहाँ पे जो है आपको पता है वैसे तो पावर विंडोज मिलती है, और पीछे की साइड में जो मैनुअल विंडोज मिलती है। मैंने सारे विंडोज को अभी बंद किया है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं विंडोज को ओपन करके एंड विंडोज को क्लोज करके इंजन स्टार्ट करके जो है दिखाने वाला हूँ कि इसकी साउंड किस तरीके से आने वाली है। फिलहाल आप आगे की साइड में देख सकते हैं, एक मैंने आपको एक आइडिया के लिए यहाँ पे एक एप्लीकेशन जो है मोबाइल में इंस्टॉल किया हुआ है, जिसमें आप जो है यहाँ पे जो इसका जो यहाँ पे ऑडियो सिस्टम है वो दिखा रहा है कि कितना हमारा ऑडियो सिस्टम वर्क कर रहा है। देखिए अगर मैं यहाँ पे अभी चुप हो जाऊंगा तो ये जो पॉइंट आउट है बिल्कुल लो हो जाएगा। तो देख सकते हैं मैं बिल्कुल चुप हो गया हूं, तो बिल्कुल लो हो गया। तो जब मैं इंजन स्टार्ट करूंगा तो उससे एक आप इस मीटर से जो है यहाँ पे एक आइडिया लगा सकते हैं हाँ भाई इंजन का साउंड कितना आ रहा है। क्योंकि अभी मैं चुप हुआ था तो हमारा जो है यहाँ पे जो हमारा डीबी था वो बिल्कुल जीरो हो गया था। अगर मैं यहाँ पे चुप हो जाऊंगा तो ये हमारा डीबी जीरो हो जाएगा, और उसके बाद जब हम इंजन स्टार्ट करेंगे तब हम देखेंगे कि हमारा रिफ्लेक्शन जो है कितने पॉइंट तक जाता है। तो इंजन को स्टार्ट करने के बाद मैं दोनों में दिखाऊंगा, एक बार विंडो ओपन करके इंजन स्टार्ट करने वाला हूँ, एक बार विंडो क्लोज करके इंजन स्टार्ट करने वाला हूँ। ठीक है, तो और उसके बाद यहाँ पे एक्सीलेट भी करेंगे तो एक्सीलेट का भी पॉइंट हम देखेंगे कि भाई कितना जो है यहाँ पे नॉइस आता है। फिलहाल मैं गाड़ी के अंदर बैठा हूँ। गाड़ी देखिए बाहर से पीछे की साइड में रोड है, ये देख सकते हैं। तो पीछे की साइड में रोड में गाड़ी भी जा रही है, तो भाई साउंड उतनी हमको नहीं सुनाई दे रही है। जैसे अगर कोई गाड़ी आती है तो मैं आपको भी बताऊंगा कि भाई कोई गाड़ी आएगी तो उसमें जो है हम साउंड बताने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये जो डेसिबल का जो यहाँ पे एप्लीकेशन है ना, ये काफी सेंसिटिव है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। मैं देखिए अभी चुप हो जाऊंगा तो बिल्कुल ये जीरो पे आ जाएगा, एंड यहाँ पे हल्का हल्का मैं करूंगा तो देखेंगे मतलब ये एप्लीकेशन प्रॉपर वर्क कर रहा है। इस एप्लीकेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, चलिए फिलहाल मैं आपको चुप होकर बताता हूँ। तो दोस्तों ये देख सकते हैं, ये मतलब काफी अच्छा एप्लीकेशन है। चलिए मैं बताने वाला हूँ। फिलहाल देख सकते हैं पीछे की साइड में हम यहाँ पे अगर हम देखें तो भाई एक कार आ रही है अभी, देखिए। और मैं इसके साउंड आपको दिखाता हूँ, देखिए ये जो है, और ये कार जा रही है देखिए अभी।
तो दोस्तों ये फिलहाल जो ये मैंने अभी दिखाया, अभी तो ये गाड़ी के दिखाया, ये तो भाई विंडो क्लोज की, अगर मैं विंडो ऑन करता तो शायद हो सकता था विंडो, ये हमारी जो ये ग्लास है, अगर आप इसको नीचे करते तो शायद कुछ ज्यादा यहाँ पे नॉइस देखने को मिलती है। तो चलिए अभी वेट कर लेते हैं, कोई गाड़ी आती है, मैं आपको विंडो एक बार ग्लास नीचे करके इसका साउंड दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको इंजन का भी साउंड दिखाने वाला हूँ। तो चलिए अभी फिलहाल देख सकते हैं विंडो ओपन हो गई है, ठीक है, इधर की, और मैं आपको दिखाता हूँ भाई, इसको विंडोज पूरी नीचे कर लेते हैं, ठीक है। और ये देख सकते हैं यहाँ पे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो यहाँ पे मीटर है, मतलब 35-40 के ऊपर पहुंच गया है। वैसे मैं आपको दिखाऊं तो भाई इधर का भी विंडो क्लोज ही है, तब भी ये हाल है, मतलब एक विंडो ही हमने खोली थी तब ये हाल है। अगर हम दोनों खोलेंगे तो भाई नॉइज बहुत ज्यादा आ जाएगी। मतलब अगर हम कंसीडर करें तो भाई कहीं ना कहीं भाई ये विंडो काफी कैपेबल है हमारी नॉइस को कैंसिलेशन करने के लिए। आप चलिए इंजन का हम टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। फिलहाल मैंने अपने मोबाइल को सामने की साइड में रख देता हूँ, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे इंजन का जो टेस्टिंग है मेन वाला वो हम कर लेते हैं नॉइस का। भाई इसमें नॉइस कैंसिलेशन काफी अच्छे से देखने को मिलता है। देखिए मैं जब गाड़ी का इंजन स्टार्ट करूंगा ना तो मैं बिल्कुल चुप रहूंगा, क्योंकि आपको पता है अगर मैं बोलूंगा तो भाई फिर से ये डिटेक्ट हमारी नॉइस को करेगा, इसलिए मैं चुप रहूंगा, गाड़ी को स्टार्ट करूंगा, गाड़ी को एक्सीलेट करूंगा। आप मीटर अपने आप चेकआउट कर लीजिएगा भाई कितना मीटर किस तरीके से जो है वर्क करता है, ठीक है। तो फिलहाल देख सकते हैं अभी मैं चुप हो जाता हूँ, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आपको मैं नॉइस का जो मैंने आपको बताया भाई, यहाँ पे अभी देखा आपने ये विंडोज हमारी क्लोज है, ठीक है, इसलिए क्लोज में देखा, मतलब 15 के नीचे नीचे थी, 15 के ऊपर ज्यादा गई नहीं। और जब मैं एक्सीलेट कर रहा था, मतलब मैंने फुल एक्सीलेट किया था अपनी गाड़ी को, तो लगभग जो है ऑलमोस्ट आपने देखा था यहाँ पे 40 से 50 की रेंज में गई हुई थी, ठीक है, मैक्सिमम आप देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी हम यहाँ पे विंडोज को डाउन कर लेते हैं, उसके बाद एक्सीलेट करते हैं भाई, देख लेते हैं दोनों को, ठीक है। विंडोज हमारी जो है डाउन हो चुकी है, आप देख सकते हैं विंडोज डाउन हो गई। अब इसका देख लेते हैं, पहले चुप होकर देख लेते हैं, उसके बाद जो है एक्सीलेट करके देखते हैं। भाई गजब का रिजल्ट है भाई, दोनों में मतलब कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं लग रहा। मतलब 2-3 पॉइंट का, क्योंकि उसमें 10-12 आ रही थी अगर हमने विंडोज ऑफ किया था, इसमें जो है लगभग 13-14 के आसपास आ रही है, देखिए अभी आप। अब चलिए यहाँ पे एक्सीलेट कर लेते हैं, मैं भी चुप रहूंगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपने देख लिया, मतलब ज्यादा बड़ा मतलब जो है हमको नहीं देखने को मिलता, मतलब अगर विंडोज ऑन हो या फिर ऑफ हो, मतलब आपको बिल्कुल साइलेंटली देखने को मिलता है इसका इंजन। ये चीज काफी बढ़िया है कि भाई आपको बिल्कुल साइलेंटली जो है सब कुछ मिलता है देखने को, ठीक है। अभी जैसे मैंने आपको बता दिया भाई, चाहे हमारा विंडोज ऑन हो या फिर हमारी विंडोज ऑफ हो, तो भाई यहाँ पे दोनों चीज में जो हमारा यहाँ पे सिस्टम है काफी अच्छे से वर्क कर रहा है। नॉइस कैंसिलेशन जो है भाई काफी अच्छे से हो रहा है। मतलब गाड़ी के अगर आप इंटीरियर में बैठे रहेंगे ना दोस्तों, तो आपको ऐसा फील नहीं होगा कि भाई बहुत ज्यादा साउंड हो रहा है और बाहर का नॉइस ज्यादा अंदर आ रहा है। देखिए सबसे पहली चीज, विंडोज अगर आपकी चारों बंद है ना, तो मतलब बिल्कुल साउंड आएगी ही नहीं। जैसे कि आप यहाँ पे टेस्टिंग देख सकते हैं, ये जीरो हो जा रहा है भाई, ये देख सकते हैं अभी कितना साउंड आ रहा है। मैं चुप हो जाऊंगा तो तुरंत जीरो हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं, इससे एक आप आइडिया लगा सकते हैं भाई कि ये बिल्कुल जीरो हो गया, मतलब कि यहाँ पे जो है बिल्कुल साउंड का कोई भी यहाँ पे दूर दूर तक कोई वही नहीं था, ठीक है। हमारी विंडोज ऑफ है, ऑन करेंगे तो भाई कुछ ना कुछ आएगी साउंड, जैसे
हवा चलने की या किसी की भी आएगी तो भाई उसकी साउंड से ही डिटेक्ट करेगा। बट फिर भी अगर देखें तो भाई इंजन का साउंड रहे बिल्कुल यहाँ पे कैंसिलेशन है, मतलब अंदर उतनी साउंड नहीं आ रही, 10-12 के ऊपर नहीं आ रही, 15 अधिकतम आप मान के चलिए 15 देखा आपने, नहीं मैक्सिमम आप 20 लेके भी चलिए तब भी भाई कोई साउंड नहीं है, 20 तक की कोई साउंड नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब बिल्कुल नॉइस कैंसिलेशन आपको देखने को मिलता है। बाहर से जो गाड़ियां जा रही है उसकी भी मैंने दिखाई, बिल्कुल कोई साउंड नहीं। मतलब आप गाड़ी के अंदर अगर बैठे रहेंगे ना दोस्तों तो आपको ऐसा फील नहीं होगा कि भाई बहुत ज्यादा साउंड आ रही है, बहुत ज्यादा इरिटेटिंग हो रही है। इवन आप अगर यहाँ पे स्लिप करना चाहें, सोना चाहें तो भाई आप सो भी सकते हैं, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि नॉइस का तो कोई दिक्कत ही नहीं है। और कहीं गाड़ी अकेले में खड़ी हो तो भाई फिर तो और भी साउंड जो है यहाँ पे जो है रिजेक्ट होगी, ठीक है, मतलब कोई भी साउंड नहीं आने वाली है। तो ये था हमारी ऑल्टो का जो है साउंड टेस्ट जो कि इंजन के साथ था, जो कि मैंने आपको पूरा बता दिया, इंजन ऑन करके इंजन ऑफ करके एंड इसके बाद विंडोज को ऑन करके ऑफ करके एंड बाहर का भी जो गाड़ियां आई गई उनका भी बता दिया। सो एक कमेंट में बताइएगा कि आपको ये साउंड टेस्ट कैसा लगा है, और इस वीडियो को जरूर से शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के पास, और वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो फ्रेंड्स, थैंक यू सो मच।